السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. میری طرف سے تمام اہل ایمان اہل اسلام کو رمضان کی پہلی رات مبارک ہو، پہلا عشرہ مبارک ہو. پہلا عشرہ یہ رحمت کا ہوتا ہے، مرسی کا ہوتا ہے، اور دوسرا مغفرت کا ہوتا ہے. دس دن رحمت کے، دس دن بخشش کے، دس دن جہنم سے آزادی کے. تو جو ہی رمضان کی شام ہوتی ہے تو فوراً آسمان کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، آسمانی دروازے کھلے رہتے ہیں، شیاطین اوپر تک جاتے ہیں اور فرشتوں کی باتیں سن کر نیچے آ کے عملوں کو بتاتے ہیں ان کے کانوں میں، واقعی لوگوں کو بتاتے ہیں ان کی روزی روٹی چلی ہوئی ہے. لوگ اپنے وہم کا شکار ہو کر اپنا پیسہ ضائع کر رہے ہیں. ضمن میں بات آ گئی، میری گزارش ہے عملوں سے بچو. قرآن سب سے بڑا عملیات ہے، کوئی مسئلہ ہو قرآن سب سے بڑا عملیات ہے. قرآن کو وسیلہ بناؤ اور اللہ سے مانگو. تو پہلی رات کے ہوتے ہی جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، آسمانی دروازوں پر پہرا لگ جاتا ہے اور اس پر دروازے بھی بند ہو جاتے ہیں. شیاطین اوپر جائیں تو ان کو رجوم للشیاطین، ان کو پھر انگارے پڑتے ہیں زبردست، جس سے وہ جل کے راکھ ہو جاتے ہیں. لہذا رمضان میں وہ اوپر نہیں جاتے ہیں، اور بڑے جتنے شیطان ہیں وہ سب قید ہو جاتے ہیں. اور اس روایت کا ایک مطلب یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ سارے شیطان، لیکن حدیث پاک میں آتا ہے تصفد فیہ مردۃ الشیاطین، اس مہینے میں جو سرکش قسم کے شیطان ہوتے ہیں ان کو قید کر دیا جاتا ہے. اور ایک ہوا چلتی ہے جس کو مسیرہ کہتے ہیں، تو جنت ساری خوشبو سے مہک جاتی ہے. تو جنت کی حوریں وہ دروازوں پہ آ کر کہتی ہیں رضوان سے، جو جی ایم ہے، جنرل مینیجر ہے جنت کا، کہ رضوان یہ کیسی رات؟ تو وہ انہیں بتاتا ہے کہ یہ رمضان کی رات ہے، آج کی رات جنت کے دروازے کھول دیے گئے روزے داروں کے لیے، جہنم کے بند کر دیے گئے روزے داروں کے لیے. اور اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، کوئی ہے مانگنے والا؟ اللہ کا عرش سب سے بڑی جو دولت ہے، جنت بھی سب کچھ ہے اور بڑی نعمت ہے، لیکن اللہ کا عرش پہلے آسمان پر آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آنے اور جانے سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ لا مکان ولا زمان ہے، لیکن جیسے میرے نبی نے فرمایا ہم ویسے نقل کرتے ہیں، اور اس کی مراد کیا ہے وہ اللہ پہ چھوڑتے ہیں. تو اللہ کا عرش پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے اور اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے حل من سائل فاعطیہ، کوئی ہے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں؟ حل من مستغفر فاغفر له، ہے کوئی بخشش کا چاہنے والا کہ میں اس کی بخشش کروں؟ بک سوال کرتے ہیں، ہم نے تو بڑا مانگا ہماری تو سنتا نہیں. تو وہ کہتا ہے اجیب دعوت الداع اذا دعان، میں ضرور سنتا ہوں، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ میں نہ سنوں. سنانے کے کچھ قانون ہیں، ان کو فالو کرو تو میں سنتا ہوں. مثلا کسی کی کمائی حرام ہے تو اس کی دعا رک جاتی ہے، سنتا اس کی بھی ہے. لیکن دعائیں قبول ہونے کے لیے ایک حدیث یاد آ گئی. ایک صاحب نے عرض کی، یا رسول اللہ اريد ان تستجاب دعوتي، میں چاہتا ہوں میری دعائیں قبول ہوں. آپ نے فرمایا اجتنب من اکل الحرام تستجب دعوتک، یہ بڑے زمانے بعد مجھے یہ جملہ یاد آیا. آپ نے فرمایا حرام کھانا چھوڑ دے تیری دعائیں قبول ہوں گی، رزق حرام چھوڑ دے تیری دعائیں قبول ہوں گی. اللہ نے اتنا وعدہ کیا ہے کہ میں دیتا ہوں، تمہاری تنخواہ تھوڑی ہے، شیطان کہتا ہے کیسے گزارا ہوگا، رشوت نہیں لوگے کیسے گزارا ہوگا، تمہارا کاروبار ہے سارے بازار والے جھوٹ بول رہے ہیں، تم سچ بولو گے تو تمہارا سودا کون خریدے گا؟ تو
इस सब का अल्लाह ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरे बंदों घबराओ नहीं, पालने वाला तुम्हारा अल्लाह है, असरफ तुम्हें नहीं पालता, कुल कायनात को पालता है। इन्नल्लाहु रज़्ज़ाकुल क़ुव्वतिल मतीन, कुरान शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कुरान को ख़त्म किया कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, रब पे शुरू किया, रब पे ख़त्म किया कि इसमें हमें बहुत धोखा लगता है कि रोटी कहाँ से खाएंगे, बच्चों की फीसें कहाँ से देंगे, तो राज़िक अल्लाह है, नमाज पढ़ो, नफल पढ़ो, और ये ना को मेरी सुनता नहीं, अल्लाह की कसम कबूल करता है और ज़रूर कबूल करता है, मुसल्ला ना छोड़ो, आजमाता है। एक दुआ मैं 10 साल मांगता रहा, दुआ नहीं छोड़ी, और हमेशा ये कहता मेरे मांगने में कमी है, देने वाला बहुत करीम है। 10 साल के बाद जाकर मेरी उस दुआ की कबूलियत के आसार जाहिर हुए। हम 2 मिनट की मांगते हैं और वो भी आंखें ऊपर होती हैं और आमीन आमीन, मौली साहब रटी रटाई दुआ मांगते हैं, वो तो दुआ ही नहीं, जो फर्जों के बाद दुआ की जाती है वो तो रटे रटाए जुमले हैं, दुआ कैफियत को कहते हैं ना कि चंद अल्फाज। तो रमज़ान का इस्तकबाल करें भाई, कमाई हराम है तौबा, हलाल पे लाने की कोशिश शुरू कर दें, एकदम तो नहीं होता, लाने की कोशिश शुरू कर दें, किसी से लड़े हुए हैं सुलह कर लें, माँ बाप को दुखी किया है उनके पाँव पड़ जाएं, बीवी से बदतमीजी की है उससे माफ़ी मांग लें, बीवी ने खामिन से बदतमीजी की है तो वो खामिन से माफ़ी मांग लें, बच्चे भाई बहन आपस में लड़े हुए हैं, जायदादों पर लड़ते हैं मालदार लोग, तो सुलह कर लें, मिट जाने वाले जी, तुम्हारा बाप छोड़ गया तुम भी छोड़ जाओगे, हमारा बाप छोड़ गया हम भी छोड़ जाएंगे। तो किसी के बारे में दिल में नफरत है तो दिल को साफ कर दो, और ये रमज़ान फिर गारंटी है कि आखिरी रात सारे गुनाहों को लधो के पाक कर देता है। इसलिए मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अगर मेरी उम्मत को पता चल जाए कि रमज़ान की क्या कीमत है तो तमन्ना करें कि या अल्लाह सारा साल ही रमज़ान कर दे। तो जन्नत की हूरें दुआएं करती हैं, या अल्लाह रमज़ान में हमारे रोज़ेदारों में खामिन मुकर्रर फरमा, हमारे उनसे निकाह फरमा, वो जन्नत में उनके निकाह हो रहे होते हैं वो यहाँ मौजूद होते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक फरिश्ता ऐलान करता है या बागल खैर अबशिर व अकबिल, अकबिल व अबशिर, ए नेकी के करने वाले आगे और आगे बढ़ो, तुझे खुशखबरी हो, तेरे लिए बड़ी नेमतें हैं, व या बाग शर यम व अक्सत, ए बुराई के करने वाले बस कर और वापस आ जा, बस कर और वापस आ जा। ये हर वक्त ऐलान हो रहा होता है, हर वक्त ऐलान हो रहा होता है, आधी जबान से अल्लाह की कसम कोई कह दे या अल्लाह मेरी तौबा, आइंदा नहीं करूँगा, 100 साल के नहीं 1000 साल के गुनाह भी होंगे तो यूँ माफ़ हो जाएंगे। हमने तो क्लासिफिकेशन कर दिया, हम दीनदार लोग हैं हमारे लिए तो जन्नत है, ये दुनियादार लोग हैं इनके लिए तो जहन्नम है। अरे भाई अल्लाह की रहमत इतनी वसी है कि हम सब, एक हदीस सुनाता हूँ, मेरा रब कहता मेरे बंदे तू इतने गुनाह कर आसमान की छत को लगा दे, अब मुझे बताओ कौन है इतने गुनाह करने वाला, हमारे गुनाह तो जानते ही नहीं जानते, जो सिर्फ 2,40,000 किलोमीटर है, और मेरा रब कहता है एक बंदा एक बंदी इतने करे कि आसमान की छत को लगा दे, और फिर सिर्फ एक दफा कहे या अल्लाह अग़फिर ली माफ कर दे, तौबा, तो अल्लाह ताला फरमाता गफर तो लक वला बाली, मैं कहता हूँ जाओ माफ किया, तेरे रब को किसी की कोई परवाह नहीं। इसलिए भाइयों किसी को हकीर न जान, ये तवायफ है, ये कंजर है, ये हमारी शान के खिलाफ है हमारे साथ बैठे हैं, तो सब अल्लाह के बंदे हैं, पता नहीं किस बात पे अल्लाह ताला किसकी बख्शिश फरमा दे। और इसमें कुरान की तिलावत को की कसरत फरमाएं,
अपने दुनियावी काम मुख्तसर कर दें, अपने मुलाजमों की ड्यूटी मुख्तसर कर दें, नवाफिल का अहतमाम करें, तहज्जुद का अहतमाम करें, तरावीश 8 और 20 की लड़ाई में न पड़ें, जितने ज़्यादा पढ़ोगे उतना अजर है। मदीने वाले 40 रकात पढ़ा करते थे पहली सदी में, तो 20 रकात पढ़ोगे तो आपका ही फ़ायदा है, 8 पढ़ोगे तो 12 कम हो जाएंगी, उतना ही उसका नुकसान है। तो एक तो मैंने थोड़ी सी ये बात करनी थी, दूसरा ये बताना था कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितने रमज़ान आए। हमारे नबी ने 9 रमज़ान देखे, अपनी ज़िंदगी में 9 रमज़ान देखे, और 10वें रमज़ान के आने से पहले रबीउल अव्वल में आप अल्लाह की बारगाह में पहुँच गए, अल्लाहुम्मा रफ़ीक अल आला। तो आप तो खजूर पे रोज़ा रखते थे और खजूर पे इफ्तार फरमा लेते थे, कभी कभी खाना भी होता था, कभी कभी सहरी इकट्ठे होती थी। तो एक दफ़ा आप सहरी खा रहे थे और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहि सलाम, हज़रत मिक़दाद बिन अस्वद और इरबाज़ बिन सारिया, ये 3 सहाबी आपके साथ मिल के इकट्ठी सहरी कर रहे थे और बकरे की सिरी पकी हुई थी वो खा रहे थे। तो बिलाल आए, या रसूल अल्लाह सुबह हो गई, खाना पीना बंद करें, मैं अजान देने जा रहा हूँ। आपने कहा ठीक है। वो बाहर गए और वो एक अंसारी औरत का घर था, उसकी छत पे चढ़ के अजान देते थे। जब चढ़ने लगे ना तो फिर ख्याल आया मैं देख लूँ कि आप खा रहे हैं या बंद कर लिया। आके देखा तो आप खा रहे थे। उनका या रसूल अल्लाह वल्लाह लकद असबहता, अल्लाह की कसम सुबह हो गई। तो आपने हाथ रोक लिया, अरे बिलाल अभी सुबह नहीं हुई थी, तेरी कसम झूठी ना पड़ जाए, अल्लाह ने सुबह को पहले निकाल दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या हस्तियां हैं। अल्लाह ने कायनाती सिस्टम को भी झटका दे दिया। तो हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर बिलाल कसम ना खाता तो जब तक अल्लाह के नबी खाते रहते सुबह ना होती। ऐसी बड़ी हस्तियां थे जिनकी कसम को अल्लाह यूं पूरा करता था। तो आपने 9 रमज़ान देखे, आपने तरावी टोटल 3 दिन पढ़ी, एक ज़ईफ़ हदीस में आता है 20 रकात पढ़ी, लेकिन सही रिवायत हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रमज़ान और गैर रमज़ान में 8 पढ़ते थे, 8 से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे। चौथे दिन आपने आप बाहर निकले ही नहीं और सहाबा इंतज़ार करते करते थक गए, तो आप बाहर आए और आपने इरशाद फरमाया मैं तुम्हारा शौक भी देख रहा था, इंतज़ार भी देख रहा था, लेकिन मैं इसलिए नहीं आया कि कहीं तुम पे ये नमाज फ़र्ज ना हो जाए। तरावी नाम तो बहुत बाद में रखा गया, असल तो ये क़ियामुल लैल है हदीस पाक में, क़ियामुल लैल। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उम्मत को उबय इब्ने काब पे जमा किया 20 रकात, और औरतों के इमाम मुकर्रर किए साहिब बिन यजीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, तो वो मुझे अब याद नहीं कितनी रकात उनको कहा था, 8 या 20। तो भाई इसको झगड़ा ना बनाओ, सोशल मीडिया पे जंग चली हुई है, एक नफल चीज़ है, नफल के लिए इतने झगड़े करना, फराय और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा, और कितने बखेड़े हैं जिनमें उम्मत बर्बाद हुई पड़ी है। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को लेके लड़ना झगड़ना और इख्तलाफी मसाइल को जंग व जदल का मैदान बना देना, सदियों से उम्मत इस पर चली आ रही है और चलते जा रहे हैं। तो मेरे नबी ने 9 रमज़ान देखे और 3 दिन तरावी पढ़ी मस्जिद में, उसके बाद आपने नहीं पढ़ी। तो गोया उम्मत पे ये रहमत थी कि जिसकी हिम्मत है वो पढ़े, जिसकी हिम्मत नहीं है वो आधी पढ़ के आ जाए, 8 पढ़ के आ जाए, या ना ही पढ़े सो जाए थका हुआ है, तो कोई इस पर ऐसा सख्त हिसाब कोई नहीं है। और आप रोज़ा जो ही सूरज का किनारा डूबता तो एक आदमी, जब आप मदीने में आपका रमज़ान होता तो एक आदमी एक मकान की छत पे खड़ा होता था, तो उसके ज़िम्मे था कि जो ही सूरज डूबे इतला करे। तो जो ही सूरज डूबता था तो वो इतला करता था या रसूलल्लाह ग़रबत ग़ुरूब हो गया, आप साथ ही खजूर मुंह में डालते थे,
पानी के साथ आपने रोज़ा इफ्तार किया, खजूर के साथ रोज़ा इफ्तार किया, दूध की लस्सी के साथ आपने रोज़ा इफ्तार किया। तो हम भी रोज़े की इफ्तारी को सादा रखें, खजूर खा लें, कोई फल ले लें थोड़ा सा, पानी सादा पिएं, बर्फ़ वाला ना पिएं, फिर उसके बाद हल्का फुल्का खाना ले लें, फिर तरावी पढ़ें, उसके बाद आपने जो पीना है पिएं, जाम शरी पीना है या रू अफज़ा पीना है, फिर जो पीना है पिएं, लेकिन इफ्तारी को हल्का रखें कि पूरे दिन की मेहनत ज़ाय हो जाती है, पूरा दिन जिस्म खाली काम करता है और एक हीट पैदा करता है, हम उसमें ठंडा पानी डालते हैं, एकदम हम आग को बुझाते हैं, इसलिए आप देखते हैं कि इफ्तारी के बाद जिस्म ऐसे गिरा पड़ा होता है, उठने को जी नहीं चाहता। लोग बहुत से लोग इसलिए तरावी नहीं पढ़ सकते कि वो इतना खा लेते हैं कि उनसे उठा ही नहीं जाता। तो मेरे नबी ने 9 रमज़ान पाए, 3 दिन आपने तरावी पढ़ी, फिर बस इशा की नमाज पढ़ के घर, और 11 रकात आप तहज्जुद की जो थी क़ियामुल लैल वो पढ़ते थे, और हज़रत आयशा ने फरमाया 4-4 करके पढ़ते थे, और ला तसअलन हुस्नहिन्ना वतूलहिन्ना, और ना पूछ उन उस नमाज की खूबसूरती और उस नमाज के लंबा होने को, और फिर आखिर में 3 वितर पढ़ते थे। तो जब आप सफ़र में होते थे तो एक आदमी किसी पहाड़ी पे चढ़ के खड़ा हो जाता था, क्योंकि पहाड़ी इलाका है, तो वहाँ जो ही सूरज डूबता तो वो ऊपर से नारा लगाता, तो फौरन खजूर मुँह में डालते थे या पानी का घोंट लेते थे। एक दिलचस्प वाक्या भी हुआ कि बादल थे, तो बादल में तो है कि अंदाजे से, अब हमारे पास तो घड़ियाँ, हमें पता होता है, उस ज़माने में घड़ी थी नहीं, तो अंदाजे से सहरी ख़त्म करते थे, अंदाजे से इफ्तारी ख़त्म करते थे, इफ्तारी करते थे तो वो कुछ ऊपर नीचे भी हो जाता था। तो एक दफ़ा पूरे मदीने वालों का रोज़ा कज़ा हुआ कि सब ने इफ्तारी कर ली, अल्लाह के नबी ने भी कर ली, तो एकदम बादल हटे तो सूरज सामने खड़ा था, तो फिर ये रोज़े की कज़ा ईद के बाद की गई। तो भाइयों, रमज़ान को खूबसूरत बनाएं, अच्छे अखलाक के साथ, मीठे बोल के साथ, दरगुजर माफ़ी के साथ, उल्फत व मोहब्बत के साथ, मार कुटाई, जुल्म व सितम और नबी की मोहब्बत का कोई जोड़ नहीं है। हम उल्फत व मोहब्बत वाले बने, माफ़ करने वाले बने, दरगुजर करने वाले बने, तो अल्लाह ताला भी हमें माफ़ करेगा। आपने फरमाया इरहम मन फिल अर्द यरहम का मन फिस समा, तो ज़मीन वालों पे रहम कर, आसमान वाला तुम पे रहम करेगा। इरहमु तुरहमु, तुम दुनिया वालों पे रहम करो, अल्लाह तुम पे रहम करेगा। मल्ला यरहम ला यरहम, जो दुनिया में लोगों पे रहम नहीं खाता, अल्लाह उस पे रहम नहीं खाएगा। ये मेरे रब का एक कानून है जो मेरे नबी ने बताया। अल्लाह में आपको अमल की तौफीक बख्शे, इंशाल्लाह मुलाकात होती रहेगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।